मिस्टर शिव बॉस आपका कॉल आ रहा है। प्लीज पिक अप द कॉल। शिव जी आपका कॉल आ रहा है। किसी ने आपको दिल से याद किया है। मिस्टर शिव प्लीज आप अपना कॉल जल्द से जल्द उठा लीजिए। किन्हीं को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है। मिस्टर शिव कहाँ पे हो आप? जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए ना, वरना आपका कॉल कट जाएगा, क्योंकि आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। मिस्टर शिव प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।